मर्द का बच्चा हूँ, डेर लूंगा। रेलवे स्टेशन में वेट करते करते हम लोग बोर हो चुके थे, तो ये रही त्रिशा और हम लोग दोनों आज खेलने वाले ट्रूथ एंड डेयर। इसकी मैं वोट लगाने वाला। गाइस, ये नागिन घुमा नहीं पा रही थी, तो अभी मैं घुमाऊंगा। अब मैं बोलूं तो क्या बोलूं? ओ भाई, मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मार। मर्द का बच्चा हूँ, डेर लूंगा। जाओ 5 लोगों से सब्सक्राइब करवाओ जिन्हें आप जानते नहीं। गाइस, मेरा पहला टारगेट जो है वो कंप्लीट हो गया है। अभी चलते हैं किसी दूसरे को अपने जाल में फंसाने के लिए। उसके बाद टारगेट नहीं लगा था। अभी ये देखो, एक और टारगेट जल्दी से करते हैं, चले जाएंगे। गाड़ी संख्या 18006 जगदलपुर। गाड़ी नंबर 1